Welcome to the day.
ड्राइव करो यार जी। प्लेयर आप मैप में देख के बता किधर चलाएंगे हम। देख चलते हैं पहले तो। चलते हैं पहले तो। ब्रिज ब्रिज कैंप ही ना हो। ब्रिज कैंप ही ना हो। हाँ होता है अक्सर। इस गाड़ी में तो पेट्रोल भी कम है। तो पेट्रोल भी कम है। जीप चेक करें। जीप चेक करें। जीप में ठीक है। जीप में ठीक है। ये गाड़ी जा रही है। एक ही बंदा है। एक ही बंदा है। ये भी तेज प्लेयर था पता है। यार ये कोई चलाता होता है दूसरी गाड़ी जो है स्निपर वाली। कौन सी है इसके बाद? स्नैपिंग वाली M24 उसने उठा दी नंबर 1 ने। उठा। हाँ वो चलाता है। वो चलाता है। चलाता होगा। मैं तो नहीं चलाता। स्नैपिंग मैं नहीं करता। स्नैपिंग मैं नहीं करता। या इसके पास बड़ा अच्छा सूट है। देखा? अच्छा सूट है। देखा? सूट देखो। एक मिनट कौन सा है आप? हाँ छोड़ यार। चलो स्कोप दे दो उसको। स्कोप दे दो। उसको स्कोप दे दो। इसको चाहिए। इसको चाहिए। ऐसे ये ले यार। मेरे से ले लो। ये लो 6x लो। ये लो 6x लो। मैंने ड्रॉप किया। उठाओ। मैंने ड्रॉप किया उठाओ। मिला? मिला? एक एक अब क्या रोल है? अब क्या रोल है? तो ब्रिज इधर ही चला दो प्लेयर। इधर ही चला दो प्लेयर। हाँ इधर ही चला देते हैं। रुको गाड़ी रोको। हम चलाओ। इधर चलाओ। इधर चलाओ। अब बंदे आएंगे ध्यान रखना। कहीं पोजीशन ले लो अपनी। ठीक है। ठीक है। मेरे ख्याल से तो ब्रिज से ही आएंगे ज्यादातर। तो हम ब्रिज कैंप कर लेते हैं। कर लेते हैं। तीनों बंदे एक साथ ना रो। और इधर M762 पड़ा हुआ है। 762 पड़ा हुआ। आ गया हमारा ड्रॉप। आ गया हमारा ड्रॉप। वो दूसरा प्लेयर किसने किया है? दूसरा प्लेयर किसने किया है? क्या पता यार हमारा नहीं आया ड्रॉप अभी तक। प्लेन तो चला भी गया। ये आ गया है। ये आ गया है। ड्रॉप आ गया है। ड्रॉप आ गया है। ले नीचे गिरा हुआ। अच्छा ये है। नहीं यार ये नहीं यार ये गयूर M24 लेनी है। M24 लेनी है। M24 और AWM भी है इसके अंदर। AWM भी है इसके अंदर। ये शूट कौन कर रहा है? शूट कौन कर रहा है?
कोई M249 नहीं उठा रहे? नहीं उठा रहे? उठा रहा हूँ। अच्छा ठीक है। ठीक है, मैंने से लेवल मैंने से 3 लेवल और लेवल 3 और लेवल 3 3 के लिए यार, लेकिन मजल नहीं है इसकी मेरे पास। क्या नहीं है? क्या नहीं है? मजल यार वो इधर एक बंदा आया। कौन? कहा था ना बंदे आएंगे, जगह जगह से आएंगे इधर। और निकले? और निकले। आओ ना यार M249 नहीं उठाई किसी ने। यार, वो उसने ड्रॉप किया यार वो AWM उसने लेके। ड्रॉप किया AWM लेके। ठीक है। चलो यार चलें बस। गाड़ी की तरफ। असद गाड़ी चलाओ। सब गाड़ी चलाओ। यार क्या हो गया, अंदर क्यों नहीं जा रहा है? अबे क्या कर रहे हो? फ्लेयर हुआ है 305 पे। 305। और ये तो सीधा बंदों के पास लेके जा। बंदों के पास लेके जाओ। मेरे ख्याल से तो इधर बंदे भी होंगे। गाड़ी के पिछली साइड पे हुआ है गाड़ी ना? के पिछली साइड पे हुआ है ना? इधर बंदे हो सकते हैं इधर ऊपर, बंदे हो ध्यान से। सकते हैं ऊपर, ध्यान से। हाँ पहले देख लो, जगह चेक मार। क्या करना भाई? रश करना है या पहले ड्रॉप आने दें? वो ड्रॉप लूटने बिजी होंगे फिर हमला करें। ड्रॉप तो आ गया तकरीबन, ड्रॉप तो आ ड्रॉप गया उसका आ गया तकरीबन, है। ड्रॉप उसका आ गया। वो खुद निकले बाहर। वो इस साइड पे कोई आएंगे, वो हमें इस उस साइड साइड पे पे कोई जाना आएंगे, पड़ेगा। हमें उस साइड पे जाना पड़ेगा। चलो यार, एनर्जी ड्रिंक पहले पी में। चलो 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 चलो। जाते साथ ही एक पैर मिनट। लूज कर देना भाई। देखते साथ ही निशाने बना के। अभी मैंने लूट लिया अभी ड्रॉप, मैंने इतना लूट मत लिया बता दो। ड्रॉप, इतना मैं बता दूं। कोई मसला नहीं, चलो। Stay alert. इधर तो ड्रॉप नहीं हुआ यार। घर में बंदे हो ड्रॉप तो सकते घर हैं। में बंदे हो सकते हैं। निकालो बस, बंदे हैं। निकालो गाड़ी, निकालो। रोकना मत, रोकना मत गाड़ी। बंदे नजर ही नहीं आए, घर में थे। हम्म अब कहीं सेफ लोकेशन पे रोकना, कवर भी मिलेगा। इधर तो नहीं है बंदे। आगे भी फ्लेयर गाड़ी से ना आगे उतरना थी। फ्लेयर गाड़ी से ना उतरना थी।
दो बंदे आएंगे। दो बंदे आएंगे। यार मेरे पास 6x पता नहीं किधर गया। मेरे पास है वो। मेरे पास है वो। ले लो। ले लो। मैं आ रहा हूँ तुम्हारे पास। मैं आ रहा हूँ तुम्हारे पास। ले लो। ले लो। बाकी तुम्हें कोई स्कोप तो नहीं चाहिए? 4x पड़ा है इधर। इधर पड़ा है। इधर पड़ा। उठा लो। इधर अभी मैं छोड़ के आया गया फिर क्या। Enemies ahead! Enemies वो कह ahead! रहे हैं इन बंदों में घर है, इन बंदों में, इन घरों में बंदे। इन घरों में बंदे। 4x खा लो। कौन से खा लिया Safe था। zone. चलो और चलें यहाँ से। चलो चलते हैं यार। यार मेरी गेम अब लैग करनी शुरू कर दी। 600 पिंग्स आ रहे हैं। 650। ओ माय गॉड। ओह माय गॉड। अब ठीक है। नंबर 1 आज यार वो तो बाइक से पैदल ही जा रहा। सामने ही घर में बंदे थे जिस तरफ हम जा रहे हैं ना। उधर ही बंदे थे। मैं तो कहता हूँ गाड़ी से उतर के जाते हैं। जीप खड़ी, बंदे हैं, उतरो गाड़ी से। यार ऊपर देख लेते। देख लेते हैं ना। ये ये रहा। जाओ लूटो। किधर गया है? लूटो किधर गया है? ये देख छुपा हुआ किधर है आराम। बड़ी फिर ज्यादा छुपा हुआ था यार। इसके पास भी तो प्लेयर गन है, इसका पता नहीं गोलियां हैं।
आला लड़के बहुत आ रहा है, बहुत आला लड़के बहुत आ रहा लड़के। बहुत नाइस लव यू यार जियो भाई, love you यार, बहुत आला बहुत आला नाइस नाइस यार लड़के की काम करिए काम करिए, समझे बहुत अच्छे यार, छा गया आ गया।